अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक ज़बरदस्त सी वीडियो जो कि चिकन मैकरोनी की है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो या फिर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुँच सके। हमारी वीडियो को लाइक कर दें और प्यारा सा कमेंट कर दें। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने 1.5 लीटर पानी ले लिया था एक पैन में, उसको बॉयल होने के लिए रख दिया था। जब पानी बॉयल हो जाएगा तो हम उसमें ऐड करेंगे नमक। 2 चम्मच मैंने यहाँ पे नमक ऐड किए हैं। नमक ऐड करने के बाद अब हम ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल ऐड करने से क्या होता है कि जो हमारी मैकरोनी है वो आपस में चिपकती नहीं है, क्योंकि मैकरोनी में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है और वो आपस में चिपक जाती है। इस वजह से अब हम इसमें ऑयल ऐड करेंगे, जिसकी वजह से ये मैकरोनी चिपकेगी नहीं, अलग-अलग हमारे पास आएगी। उसके बाद हम ऐड कर देंगे मैकरोनी। यहाँ पे मैकरोनी मैंने 500 ग्राम मैकरोनी ऐड की है। मैकरोनी बॉयल होने के लिए रख देंगे। तकरीबन इसको हम 5 से 10 मिनट तक ही कुक करेंगे। ये जब ये 90% कुक हो जाएगा तो हम इसको स्ट्रेन कर देंगे। स्ट्रेन करने के बाद हम इसको ठंडे पानी से धोएंगे ताकि ये मज़ीद कुक ना हो। और इसके अलावा हम उसके बाद हम इस पर ऑयल लगा देंगे। ऑयल लगा के अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि जो ये मैकरोनी है ये आपस में चिपके ना। उसके बाद हम क्या करते हैं, नेक्स्ट तैयारी कर लेते हैं चिकन की। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में ऑयल डाल दिया था, 4 से 5 चम्मच ऑयल ऐड किया है। उसमें अब हम बोनलेस चिकन ऐड करेंगे और चिकन को तब तक पकाएंगे जब तक इसका कलर चेंज हो जाए, वाइट ना हो जाए, पिंक से वाइट हो जाए। तो हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे, जिसमें 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच पिसी हुई सूख मिर्चों का ऐड करेंगे। हम इसमें चिली गार्लिक सॉस ऐड करेंगे। तकरीबन हाफ़ कप हम चिली गार्लिक सॉस का ऐड करेंगे और अच्छी तरह से फिर इसकी भुनाई करेंगे। उसके बाद ब्लैक पेपर यानी कि पिसी हुई काली मिर्चों ऐड करेंगे और यहाँ पे 1 चम्मच मैंने काली मिर्चों का पाउडर ऐड किया है। उसके बाद हम ऐड करेंगे सिरका। अच्छी तरह बुनाई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बॉयल मैकरोनीज़, जो कि हमारी स्पाइरल पास्ता है, वो इसमें ऐड करके हम जो है अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तकरीबन 2 से 3 मिनट तक अब आप कुक करेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं। बच्चों को वेजिटेबल्स नहीं पसंद तो इस वजह से मैंने ऐड नहीं की। आप चाहें तो वेजिटेबल ऐड भी कर सकते हैं। ये आपकी यम्मी पास्ता रेडी है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी है। ज़्यादा से ज़्यादा हमें सपोर्ट कीजिए और दुआओं में याद रखिएगा। फिर हाज़िर होंगे किसी ऐसी ही वीडियो के साथ। और भी हमारे चैनल पे वीडियोस हैं जिसमें कि फ़िटनेस की, ब्यूटीज़ की, हेयर मास्क, फेस मास्क की, होममेड सोप की। तो आप ज़रूर विज़िट कीजिएगा हमारे चैनल को। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो बहुत पसंद आएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।